नमस्कार दोस्तों, अपना ये दूसरा वीडियो आ गया है। ये अपना ट्रैक्टर है स्वराज 855। ये पुराना ट्रैक्टर है बहुत। इससे हम करेंगे मूंगफली का खेत तैयार कैसे होता है। कल्टीवेटर है और इसके पीछे रोड लगाया है। ये हमारा कल्टीवेटर और ये सीमेंट का खंभा है, उससे क्या लेवलिंग करते हैं थोड़ा। ये खड्डा वड्डा रहता है। और ये अपना ट्रैक्टर है स्वराज 855। चलो दोस्तों दिखाता हूँ कैसे चलता है। ऐसे ही चलाते रहने का, सीधे चलाते ऐसे होता है।